तो हेलो दोस्तों, कैसे हमारे YouTube चैनल में। उम्मीद करता हूँ आप बहुत ही अच्छे होंगे। तो ये हमारे पास हीरो होंडा स्प्लेंडर प्लस बाइक है और इसके इंजन में गाइज साउंड की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा है। ऐसा हमें महसूस हो रहा है कोई पार्ट से इसका टूट गया और टूट के किसी चीज़ में लड़ रहा है, जो कि इस तरीके से साउंड आ रहा है। तो सुन सकते हैं आप इसका साउंड किस तरीके से है। तो हालाँकि मोबाइल से उतना ज़्यादा हमें साउंड पकड़ में नहीं आता है, तो ख़ास तौर पे जो मैं इसका साउंड देख रहा हूँ बहुत ही ख़तरनाक साउंड है। तो इधर से भी आप सुन सकते हैं। तो फाइनली इसका जो साउंड है, ये साउंड हम देखेंगे कहाँ से है, टैपिड या टाइमिंग चेन। तो हमारे ख्याल से इसका जो साउंड आ रहा है वो टाइमिंग चेन का साउंड है, जो क्योंकि टाइमिंग चेन इसका हमें लगता है बहुत ही ज़्यादा लूज हो चुका है। तो हमने फाइनली इसका मैग्नेट का जो कवर होता है उसे निकाल दिया है और अब हम इसका टाइमिंग चेन निकालेंगे और आपको दिखाएंगे इसमें टाइमिंग चेन के अंदर क्या क्या दिक्कत आई है, जो कि इस तरीके से साउंड आ रहा है। तो ये देख सकते हैं आप हमारे हाथ में टाइमिंग चेन। हालांकि हमारे स्टाफ पहले इसे वहाँ से इस पॉकेट खोल दिया, इसीलिए हमने आपको नहीं दिखा पाया। जिसका टाइमिंग चेन है बहुत ही ज़्यादा लूज है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा बांसुरी है, इसके ऊपर जो रबड़ होता है, पुश रट का रबड़, वो रबड़ भी कट चुका है। और इसका जितना भी रूलर है, एक बड़ा और एक छोटा जो रूलर होता है, वो रूलर तो बहुत ही ज़्यादा कट गया है, मतलब घिस गया बहुत ही ज़्यादा। तो ये हमने रूलर को निकाल दिया है और देख सकते हैं आप कितना ज़्यादा कटा हुआ है। तो आपने देखा कि इंजन का साउंड किस तरीके से मक्खन मलाई जैसा था, और हमें लगता है कि इस तरीके से साउंड हमें बहुत ही कम ही देखने को मिलता है। तो ये बाइक तकरीबन 6 महीना से रखा हुआ था और इन्होंने कुछ काम भी कराया था। तो 6 महीने के बाद जब इन्होंने निकाला तो आप देख सकते गाड़ी का जो हालात है, बहुत ही बुरा हालात है। चूहा जो होता है वो बहुत ही ज़्यादा वायर काट दिया इसका। तो हमने सबसे पहले इसका वायरिंग को सही से किया और जितना भी एडजस्टिंग था वायरिंग का पूरा हमने फुल प्रॉपर तरीके से सही किया। और उसके बाद जब हमने बाइक को स्टार्ट किया तो इंजन से इतना ज़्यादा ख़राब आवाज़ निकलने लगा, झरझर झरझर, कि हमें लगा कि ऐसा लगता है कि कोई सामान टूट गया इसका। तो इस तरीके से कभी भी अगर साउंड आता है इंजन का, सबसे पहले हमें टाइमिंग चेन को चेक करना चाहिए, जो कि टाइमिंग चेन अगर हमारा ख़राब होता है तो उसके ज़रिए से इस तरीके से आवाज़ होता है। तो टाइमिंग चेन आपने देखा कितना ज़्यादा लूज़ था और इसका जो हालात है आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना ज़्यादा कट चुका है। एक तो ये यहाँ पे हमारा जो रबड़ होता है वो चीज़ कट गया है, और ये हमारे हाथ में जो रूलर है ये चीज़ भी आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा कटा हुआ है। तो इस तरीके से मतलब हमें काम नहीं चलाना है, काम चलाऊ करके हमें काम नहीं चलाना है। जब भी आपके बाइक में अगर इस तरीके से समस्या आता है तो आप इसका टाइमिंग चेन का काम कराएं। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो हमारा पत्ती है ये भी मतलब टूट चुका है, देख सकते हैं ये घूम रहा है बिल्कुल चारों तरफ। तो इसे भी हम चेंज करेंगे और इसी के साथ साथ टाइमिंग चेन और एक रूलर यहाँ का और एक रबड़। तो इतना पार्ट्स हम लगाएंगे और इंजन का आवाज़ फिर देखना आप किस तरीके से होता है। वीडियो में बने रहे और हमारे चैनल पे नया तो हमारे चैनल पे एक बार ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए हम फटाफट से इसका टाइमिंग चेन वगैरह लगाते हैं और फिर आपको साउंड दिखाते हैं। तो यहाँ से हमने टाइमिंग चेन उसका प्रॉपर तरीके से सही लगा दिया है और आप चेन देख सकते हैं ये बिल्कुल टाइट हो चुका है। पहले क्या था हमारा पूरा यहाँ नीचे में सट के चल रहा था और नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये एल्युमिनियम हमारा घिस भी चुका है इसका चैम्बर। तो इस तरीके से अगर चलता रहा तो हमारा बाइक का पिस्टन टूट सकता है, वॉल्व टूट सकता है, कई सारा नुकसान हो सकता है। तो हमने इसे चेंज कर दिया और इसी के साथ साथ हमारा जो टाइपिड होता है इन चीज़ों को भी हमें चेक करना है। तो हमारा टाइपिड जो है ये अभी मेरे ख्याल से टाइट लग रहा है, देख सकते हैं आप। और चलिए हम नीचे वाला टाइपिड को खोलते हैं। तो हमारा टाइपिड नीचे का बिल्कुल सही है और ऊपर का सिर्फ इसका टाइट है। तो ऊपर का टाइपिड को हम सेटिंग करेंगे और साइड प्ले और हल्का ऊपर नीचे का प्ले रखेंगे। तो चलिए इतना काम करने के बाद हम बाइक स्टार्ट करेंगे और आपको साउंड दिखाएंगे कि हमारा साउंड पहले से अच्छा हुआ या उसी तरीके से है। तो आप कमेंट में ज़रूर कमेंट करें और हमें ज़रूर बताएं। तो अब हमने टाइपिड को लूज कर दिया और चलिए हम बाइक को स्टार्ट करते हैं। तो हमारा बाइक बिल्कुल रेडी है और इसे स्टार्ट करना है और आपको बहुत ही ध्यान से सुनना है कि हमारा जो साउंड है पहले से अच्छा है या उसी तरीके से है। और आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें कि जो आपने काम किया वो सही किया या गलत किया, या साउंड उसी तरीके से है या कुछ बदला हुआ।
तो ज़रूर कमेंट करें। और हमारे चैनल पे नए हैं या हमारे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटी को प्रेस करें। तो कभी भी गाइज अगर हमारा इंजन से झरझर की साउंड आता है, चाहे वो किसी भी बाइक की कंपनी हो, तो उसका टाइमिंग चेन आप ज़रूरी चेंज कराएं। तो थैंक यू दोस्तों।